रॉडरनर दुनिया के सबसे तेज और सबसे समझदार पक्षियों में से एक है। यह आसमान में नहीं बल्कि जमीन पर राज करता है और लगभग 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है। साथ ही एक पल में अपनी दिशा भी बदल लेता है। जब कोई भेड़िया या दूसरा शिकारी इसका पीछा करता है तो रॉडरनर अपनी चालाकी से उसे आसानी से चकमा दे देता है और शिकारी पीछे ही रह जाता है। लेकिन यह पक्षी सिर्फ तेज ही नहीं बल्कि खतरनाक भी है। मांसाहारी होने की वजह से यह अपनी मजबूत और नुकीली चोंच से जहरीले सांप को जमीन पर पटक पटक कर मार देता है और फिर उसे खा जाता है। स्पीड, दिमाग और ताकत तीनों के साथ रॉडरनर वाकई प्रकृति के सबसे